हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। डी ट्रिपल एसपी के हेड ऑफिस पे कुछ बच्चे आज गए हुए थे प्रोटेस्ट करने के लिए। यहाँ पर बात की जा रही थी 51/13 पोस्ट कोड के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा 2013 की वैकेंसी का अभी तक प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ, टाइपिंग नहीं हुई और बहुत सारे पोस्ट कोड और भी हैं जिससे उनका प्रोसेस कंप्लीट नहीं कराया गया। यहाँ पर और भी बात की जा रही थी 2020 में वैकेंसी निकाली, उसमें पेपर का डेट अभी तक नहीं आया। सभी डिपार्टमेंट पेपर लेना स्टार्ट कर दिया, लेकिन डी ट्रिपल एसपी की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। पीसफुल प्रोटेस्ट जा रहा था, लेकिन कुछ स्टाफ मिल गए, उनसे बातचीत हुई। तो थोड़ा यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से बात हुई है, आप देखिए खुद से ही और समझ सकते हैं क्या बात की गई है। साल में रिजल्ट निकल आपका निकल रहा है और वो भी प्राउड के साथ बता रहे हैं वो कि 12 का रिजल्ट निकाल दिया। इतनी शर्म की बात है, वीडियो बना से इनके स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड ला रहे हैं, बोलने की हिम्मत होता है इनको। बोलो जी वीडियो बनाओ, बोलो सर ऑन रिकॉर्ड बोलो हमने रिजल्ट निकाला, साइड से बोलना है भाई। सब कोई जवाब तो बता दो। अधिकारी गदर मचा दिया, 7 साल हो गए। आप डीएसएसबी के डिपार्टमेंट से हो, आप बताओ। यही बता दो अग्रगले भाई अंदर जाके। ये डीएसएसबी अधिकारी है और ये कह रहे हैं कि हमने 7 साल हो गए, हमने रिजल्ट निकाले और डीएसएसबी की सबसे ज्यादा साइड चल रही है। और ये एक्सक्यूज देते और ये कहते हैं कि 6 साल वेट कर लिया तो और भी वेट करो। इन्होंने कर दिया, गदर मचा दिया, कोई बच्चे से मिलने नहीं दे रहा और ना कुछ करने दे रहा। एक सर हमारे अधिकारी ये है, ये कोई जवाब देने को तैयार नहीं है, एक मूक दर्शक की तरह खड़े हैं। और इसको हम पब्लिकली इनको वायरल करेंगे। कोई भी डीएसएसबी का अधिकारी के इसमें ना हमारी मदद करा ना सुन। और ये कहते हैं कि हमने ये निकाल दिया वो निकाल दिया। बड़ी 8 साल में रिजल्ट निकाल के बहुत तोड़ का काम किया इन्होंने। तो स्टार्टिंग में सब कुछ ठीक जा रहा था, बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन कुछ स्टाफ से मुलाकात हुई। इसके बाद थोड़ा यहाँ पर आप देख सकते हैं डीएसएसबी हमारी भर्ती पूरी करो, हमारी भर्ती डीएसएसबी हमारी भर्ती पूरी करो। इस पोस्ट कोड का नाम है 51/13। लंबे समय के बाद इस प्रोसेस को कंप्लीट कराना स्टार्ट किया था डी ट्रिपल एसपी ने 2019 में। 2013 की वैकेंसी है और 2019 पे पेपर लिया गया। बीच में लंबे समय तक पोस्टपोन्ड किए गए पेपर्स के बार बार, और फिर एग्जामिनेशन डेट आया, फिर पेपर लिए गए, फिर रिजल्ट भी बहुत लंबे समय के बाद डिक्लेयर किया गया। अब यहाँ पे बच्चे वेट कर रहे हैं 2013 की वैकेंसी का टाइपिंग कब लिया जाएगा, यही सवाल पूछने के लिए यहाँ पर गए हुए थे। और बात की जा रही वेरियस पोस्ट के अभी पेपर जो हैं पेंडिंग में रखे गए हैं। साथ साथ 2020 की वैकेंसी निकाली गई थी, उन सभी के पेपर से पेंडिंग है। बहुत सारे बच्चे उसका वेट कर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं डी ट्रिपल एसपी की तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स देखने को जल्दी ही मिले और पेपर स्टार्ट किए जाए, टाइपिंग स्टार्ट की जाए। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, उम्मीद करते हैं दोस्तों को शेयर करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।